हाय लेडीज़, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब। स्टार्ट करती हूँ अपना रिव्यू रिएक्शन वीडियो। सितारा के व्लॉग पर तो बात करेंगे, लेकिन क्या है, कल मुझे एक मेरी सब्सक्राइबर हैं दीवान, उन्होंने मुझे कमेंट किया था। उन्होंने कहा था कि आप महर और जहेज़ के दरमियान का जो डिफरेंस है थोड़ा बताइएगा, मेरी रहनुमाई फरमाइएगा। क्योंकि जो सितारा हैं वो कह रही थी विलेज में, जो कल इनकी एक कॉन्वर्जेशन चल रही थी कि गाँव में एक ट्रेंड चला है कि अब जो लड़कियों की शादियाँ हुआ करेगी ना, तो जो लड़की वाले हैं वो लड़के को एक बाइक देंगे। तो ये बहुत गलत चीज़ है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और इतने लालची लोगों को कोई क्यों अपनी बेटियां दे, और ये तो बहुत बड़ी कोई लालच का काम है जहेज मांगना। और सितारा ने कहा था कि मैं तो बिल्कुल एक रुपया ना दूं जहां पर मैं अपनी बेटियों की शादियां करूंगी। खैर, सितारा ने इस चीज़ को अपना टॉपिक बनाया, मुझे नहीं पता वाकईतन गाँव में ऐसा ट्रेंड चला है नहीं चला, अल्लाह बेहतर जानता है। अदरवाइज़ तो जो शानी है उसके दामाद भी मुतालबा करते हैं कि आप मुझे बाइक दीजिए, या शानी के आगे बेटियां भी हैं बेटे भी हैं, वो इस बारे में ज़्यादा बोलती हैं, बट वो लोग सारे खामोश बैठे हुए थे। जो शबाना बाजी हैं वो इतना ज़्यादा बातचीत करती नहीं है, वो बेसिकली पार्ट बनी रहती हैं तमाम तर सिलसिलों का। तो मैं यहाँ पर आपको एक डिफरेंस बताना चाहती हूँ। इस्लाम में ना जहेज़ का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है कि आप बेटी को जहेज़ दें, है ना। इस तरह का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है कि जो बेटी वाले हैं उन पर बहुत ज़्यादा बोझ डाला जाए। इस्लाम बड़ा प्यारा और सादा मज़हब है और आसानी का दीन है ना। इस्लाम आसानियों का दीन है, इसमें आसानियाँ की गई हैं। ये जो निकाह है ना, ये एक इतना खूबसूरत रिश्ता है कि जो बहुत आसान और बहुत सादा है, लेकिन जैसे जैसे दुनिया आगे बढ़ रही है, लोगों ने इसके साथ बहुत सारी ऐसी चीज़ें रिलेट कर दी हैं रस्मों के नाम पर कि जिन्होंने शादी को मुश्किल तरीन बना दिया है। अब एक आम सा भी घराना है ना, वो सोचता है कि अगर उसको अपनी बेटी की शादी करनी है तो ये फंक्शन होगा, वो फंक्शन होगा, यानी एक के पीछे एक इस दौड़ में सब जो है ना वो पागल हुए जा रहे हैं, और कोई भी उस सिंप्लिसिटी की तरफ नहीं जाता जिसका कि सबक हमें दीन देता है। खैर, तो दीन में हमारे जो ये महर रखवाया गया है ना, ये औरत की प्रोटेक्शन के लिए है, औरत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, और इस्लाम ने औरत को बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ दिया है। क्योंकि जो एक आज का हम मुआशरा देखते हैं ना, जहाँ पर ये कहते हैं कि जो मर्द औरत हैं वो दोनों शाना बशाना चलें, मतलब जो औरत है ना उसको भी इस दौड़ में शामिल कर दिया गया है कि बस वो भी घर से बाहर निकले, कमाए और घर चलाए। बहुत सारे लोग तो इवन जो है ना वो औरतों पर ही रिलाय करने लगते हैं। देखिए, अगर औरत काबिल है, वो अपनी काबिलियत को बरूए कार लाना चाहती है और घर में उसको आसानी प्रोवाइड की जाती है, मतलब अगर वो थक कर जैसे आती है अपने काम से वापस, अपनी जॉब से वापस, तो उसको भी ना थोड़ा सा फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है इन टर्म्स ऑफ हाउस हेल्प, तो फिर तो ठीक है। बट अगर आप देखें एक औरत जो कि अपने घर के मर्दों का हाथ बटाने के लिए बाहर निकलती है, तो मर्द तो आकर घर में सुकून से बैठ जाता है, सो जाता है, और घर में आकर वो एक बादशाहों वाला ना उसका एक एटीट्यूड होता है, लेकिन औरत को आकर सारे काम वो घर आते के साथ हाउस वाइफ की जॉब पर लग जाती है। तो खैर, ये सारी बातें मैं इसलिए कर रही हूँ कि जो औरत है ना, बेसिकली उसके लिए घर का तहफ़्फ़ुज़ और घर की चार दीवारी और घर में रहकर बच्चों की तरबियत करना, ये एक सबसे उसके ऊपर इम्पॉर्टेंट एक समझे उसकी बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो इस्लाम ने औरत को माली तौर पर बेसहारा ना छोड़ दे शौहर, और ऐसा ना हो कि किसी भी वक्त आकर ना छोटी छोटी बातों पर औरत को तलाक दे दे और कुछ इस तरह की चीज़ें कर दे। और अगर कुछ इस तरह का मामला हो जाता है तो औरत बेआसरा ना हो जाए, बेयारो मददगार ना हो जाए। तो ये जो महर की शर्त है ये रखवाई गई है। अच्छा, जो महर है ना उसमें पता है क्या है, मुअज्जल और गैर मुअज्जल। जो मुअज्जल है वो उसी वक्त शौहर अदा कर देता है, और जो गैर मुअज्जल रखवाई जाती है वो ये है कि जब शौहर की डेथ होगी या फिर शौहर जो है वो बीवी को तलाक देगा तो वो चीज़ बीवी को अदा करेगा। ये वाला एक क्राइटेरिया और कंडीशन है। अब कितनी रकम होती है मुझे नहीं पता, ये ज़मीनें जायदादें और करोड़ों की रकमें कौन लिखवाता है, किस तरह से होता है। हम लोगों की तरफ तो ये चीज़ें बड़ी सिंपल और बड़ी सादा हैं, इतनी बड़ी बड़ी कोई भी चीज़ महर में नहीं लिखवाई जाती है, क्योंकि ऐसा अल्हम्दुलिल्लाह इतना ज़्यादा ना कि
कहते हैं ना कि औरत को कोई ज़िंदगी में डर नहीं होता है ना। नॉर्मली जो ज़िंदगी है वो औरत की सुकून से ही गुजरती है। अगर हम शहरों में देखते हैं एक आध केसेस निकल आते हैं, लेकिन जिस तरह ये घराना सामने आया है इस तरह के मामलात नहीं होते हैं। तो खैर जो महर की रकम है ना वो शौहर का जो एनुअल इनकम होता है उसका 1/4 अप्रॉक्सीमेटली ना वो करके डिसाइड किया जाता है, या फिर जो भी चीज़ डिसाइड की जाए वो 1/4 है ना। ये वाली चीज़ें यूँ ब्लाइंडली उठ करके ना कोई बड़ी बड़ी प्रॉपर्टी, बड़ी बड़ी रकमें, ये तमाम तर चीज़ें, ऐसा सिलसिला नहीं है। और अगर यहाँ पर लड़की वाले भी ये चीज़ करते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल हम देखते हैं कि बहुत सारी औरतें जो है ना वो मर्दों से इसलिए भी शादियाँ करती हैं, सामने वाला उनके कैलिबर का नहीं होता, उनके साथ किसी भी तौर पर ना वो मेल नहीं खा रहा होता, वो बड़ी खूबसूरत नाजुक अंदाम होती हैं, लेकिन बहुत बड़ी बड़ी उम्रों के जो मर्द होते हैं जो कि प्रॉपर्टीज़ रखते हैं, जो कि बहुत बड़ी बड़ी जायदादें रखते हैं, उनके साथ वो निकाह कर लेती हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है कि अगर वो एक उनकी खूबसूरती देखकर उनकी तरफ आ रहा है तो बदले में वो जो कहेंगी वो उनको लिख कर दे देगा। तो फिर जो ये तमाम तर सिलसिले हैं ना, महर हो गया और ये तमाम तर जो इतने खूबसूरत कवानीन हैं, इतने खूबसूरत शरई उसूल हैं, इनका ना यहाँ पर यूँ समझें ये लोग मिसयूज़ करते हैं। तो इस तरह की बातें, होप सो आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। बढ़ते हैं सितारा के व्लॉग की तरफ। तो जो सितारा का आज का व्लॉग है उसमें सितारा का वही एक एटीट्यूड है, पिज़्ज़ा चैलेंज। अच्छा, मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा ना शॉक्ड हूँ। किस वजह से शॉक्ड हूँ आपको बताती हूँ, लेकिन पहले मैं एक और बात करना चाहती हूँ कि सितारा के जितना भी सब्सक्राइबर्स हैं ना, जो समझदार हैं, जो दुख सुख के मामलात को समझते हैं, जो रिश्ते नातों की बारीकियों को समझते हैं, जो खुद माएँ हैं, जिनके सीनों में दिल है, वो इस टाइम सितारा के व्लॉग से किसी तौर भी खुश नहीं हो रहे, बल्कि बहुत हैवी क्रिटिसिज्म उनको मिल रहा है। वो कह रहे हैं कि दिल पे मत लेना, हमें नेगेटिव मत समझना, क्योंकि उन्हें पता है अगर वो इस तरह का कमेंट लिखेंगे तो नीचे उनके पूरी एक आर्मी जो सितारा की है वो पड़ जाएगी लट लेकर कि आप हेटर हो, आप हेटर हो, आप हेटर हो। तो वो पहले ही डिस्क्लेमर दे दे रहे हैं कि हमें जो है ना तुम नेगेटिव मत समझना सितारा, जिस तरह के तुम मामलात कर रही हो विलेज में, तुम फौदगी पर आई हो और जिस तरह हंसी ठट्टा तुम लगा रही हो तो ऐसा नहीं होता, किस तरह से तुम ये सारे काम कर ले रही हो, ये कौन सा एटीट्यूड है जो तुमने इख्तियार कर रखा है। तो बिल्कुल मैं भी बहुत ज़्यादा हैरान हूँ। आपके अपने रिश्ते हैं, ठीक है, आप अपने घर में कर रही हैं, बट इट्स अ विलेज है ना, और यहाँ दीवार से दीवार मिली होती है, आप यूँ समझ लें कुर्बो जवार में आपका घर होता है। और इस तरह से हर वक्त जो है वो हंसी ठटोल लगाते रहना, कह कहे लगाते रहना और मस्तियाँ करते रहना, मौज मस्ती में रहना, आपको नहीं लगता कि ये बहुत ज़्यादा शकील क़ल्बी, या यूँ समझ लें कि एक संगदिली की तरफ मुज़ाहरा करता है। माँ तो आप भी हैं ना, आपके सीने में भी दिल है, आप कैसे एक माँ का दर्द नहीं समझ पा रहे। मिस्टर साजिद हो गए, काशिफ हो गए, शानी हो गए, ये सब कैसे हु हा इन्होंने मचा रखी है, और एक अजीब किस्म का जो माहौल है वो यहाँ बना रखा है। अगर आप लोग मतलब कहते हैं ना कि आपने वो तमाम तर सिलसिले नहीं दिखाए जहाँ पर आपने ताज़ियत की, जो भी चीज़ें की लाजमन की होगी, ऐसा तो नहीं हो सकता कि नहीं की हो, लेकिन फिर भी थोड़ा नॉर्मल रहकर थोड़ी हल्की टोन में भी ये तमाम तर सिलसिले किए जा सकते हैं, व्लॉग्स बनाए जा सकते हैं। क्या ज़रूरत है कि इतना ये जो चैलेंज के नाम पर एक गुल गपाड़ा हो रहा है कि इसी बहाने कोई कह रहा था गाँव के बच्चों को पिज़्ज़ा खाने को मिल गया। अरे भाई, गाँव के बच्चे हैं, 2 कदम के फासले पर ही तमाम तर चीज़ें मिलती हैं जहाँ से सितारा लेकर आई है। तो आपको क्या लगता है ये बच्चे नहीं खाते होंगे? क्या काशिफ के जो बच्चे हैं वो फास्ट फूड नहीं खाते होंगे कभी? क्या जो ये रमज़ान का घराना है क्या वो कभी उसने फास्ट फूड नहीं खाया होगा? ऐसा नहीं है भाई, सब लोग सब चीज़ खाते होंगे। सितारा को अपना व्लॉग बनाना है, अपने व्लॉग के लिए उसको कंटेंट रेडी करना है। अब सितारा के पास कंटेंट के तौर पर क्या होता था कि जो विलेज के लोग हैं ना वही सारे लोग यहाँ पर मौजूद होते थे, लेकिन इस टाइम ऐसा नहीं है। इस टाइम बहुत कम लोग हैं, लिमिटेड लोग हैं, और सितारा का पूरा फोकस इस टाइम काशिफ फैमिली के ऊपर है। यही रीज़न है कि कल जो शानी कह रही थी ना कि साजिद भाई ने बहुत तारीफ़ की, हलवा बहुत अच्छा बना था, तो खाना माशाल्लाह बहुत अच्छा बना था, तो मैं देख रही थी कि कहाँ पर तारीफ़ की, तो अच्छा वो सितारा के व्लॉग का कंटेंट था, सितारा ने खाना दिखाया, हलवा दिखाया, मतलब मेहनत सारी शानी की थी। जैसे सितारा दावत करती है तो क्या होता है,
कि सितारा अपना पूरा मेन्यू दिखाती है, सितारा डिटेल्ड में सारी चीज़ें शेयर करती है और फिर उस दावत की अगर किसी एक ने हल्की फुल्की क्लिप लगा दी तो लगा दी। लेकिन यहाँ पर देखें ना कितना ज़्यादा ये लोग सितारा के साथ कॉपरेट कर रहे हैं कि सितारा के कंटेंट के लिए जो क्लिप सितारा ने ली वो तमाम तर चीज़ें इन लोगों ने अपने वीडियो के अंदर इंक्लूड नहीं की, है ना। फिर यहाँ पर जो अम्मा है वो वापस आ गई थी और आते के साथ जिस तरह चारपाइयाँ बनाई जा रही हैं, वैसे चारपाइयों का जिक्र इतना होता है, वैसे गांव देहात है ना तो यहाँ पर चारपाइयाँ ही इस्तेमाल में आती हैं। अब पता नहीं जो सितारा के ससुर हैं वो किधर रहते हैं, वो मुझे लगता है शानी के घर पर ही रह रहे हैं, शानी उनको रख रही है ना। जिस तरह शानी ने उनको कल खाना सर्व किया था, सितारा के ससुर, लोग कहते हैं ना सितारा के साथ खुश रहते हैं, तो जब सितारा विलेज में आती हैं तो अपने ससुर के लिए क्या करती हैं, जैसे कि एक बहू करती है, अब्बू आपको क्या चाहिए, अब्बू आपको किसी चीज की और तो जरूरत नहीं है, अब्बू आए बैठे बात करते हैं हम लोग, जैसा एक फैमिली माहौल होता है। बट ससुर का वो वाला सिलसिला नहीं है, वो वहीं शानी के कमरे में बैठे टीवी देख रहे थे और एक अलग ही ट्रैक पर तमाम तर चीजें चल रही हैं। सितारा के व्लॉग में वो गेस्ट अपीयरेंस के तौर पर आते हैं या मिस्टर साजिद कभी उनके नेल काटते, कभी उनको हलवा पूरी खिलाते दिख जाते हैं, बस इससे ज्यादा उनका कोई रोल कोई कैरेक्टर नहीं है। सितारा जिस तरह अपनी अम्मी की खिदमत दिखा रही है ना वो कर रही है, तो मिस्टर साजिद कहाँ गए कि जिन पर उनके बाप की खिदमत जो है वो वाजिब है और उनको करना चाहिए। एटलीस्ट जब तक वो गाँव में आए तो इन मेले ठेलों को छोड़कर थोड़ा सा अपनी इस फैमिली की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी छोड़कर थोड़ा वक्त अपने वालिद को तो दें। ये तो वो डिजर्व करते हैं या नहीं करते हैं, या सिर्फ वो एक आपके लिए कंटेंट है ना। थोड़ा टाइम अपने फादर के साथ स्पेंड करें, कुछ दिखाएं इस तरह से कि लोगों को समझ आए कि आप अपने वालिद के साथ हैं, बुजुर्गों की सोहबत में बैठ रहे हैं। तो आपको वहां पर कहते हैं ना जितना ज्यादा बुजुर्ग को देखते हैं, माँ बाप को देखते हैं तो आंखें ठंडी होती हैं, आंखें खुश होती हैं। वो जो मिस्टर साजिद के अब्बा ने एक साइलेंट मैसेज इनको भेजा था, है ना, वो वाली चीज मुझे बहुत ज्यादा मिसिंग नजर आती है। खैर जिन जिन चीजों को मैंने हाईलाइट किया था उसमें लो भाई सितारा ने अम्मी को कड़छी लेकर देगची लेकर सिलेंडर पर खड़ा कर दिया। लो भाई अम्मी के हाथ की दाल तो हमें यहाँ पर भी याद है, और अम्मी से देखे ना, अम्मी तो यहाँ पर भी अम्मी से रहा नहीं जा रहा तो अम्मी किचन में आ गई है। ये पॉइंट मैंने हाईलाइट किया था, पॉइंट टू बी नोटेड, और किसी ने हाईलाइट नहीं किया था। मैंने ही कहा था कि यहाँ पर आकर क्यों अम्मी का दिल नहीं चाहता कि वो किचन में काम करें और वो क्यों एकदम रिलैक्स होकर बैठ जाती हैं। तो सितारा ने कहा अम्मी एक बार दाल तो बनाएं और जरा चम्मच तो चलाएं, क्योंकि सितारा की क्रेडिबिलिटी पर बात आ रही थी। बात यह है सितारा की चीजें बहुत ज्यादा क्लियर हैं, चीजें बहुत ज्यादा ऑब्वियस हैं। जो चीजें आप खुद को जस्टिफाई करने के लिए डाल देते हैं ना तो वो चीजें फिर यहाँ पर बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट भी हो जाती हैं। इससे पहले आज तक अम्मी के इतने चक्कर लगे, इतना विजिट हुआ विलेज का, तो अम्मी ने दाल क्यों नहीं बनाई, अभी क्यों आपको दाल बनवाना याद आया। तो मैटर करती है ना बहुत सारी चीजें कि आप लोग जहां पर आपको लगता है हाँ ये चीज तो अजीब जा रही है मेरे खिलाफ, तो फिर आप उसको करेक्ट करने की कोशिश करते हैं। बट सितारा ऐसा नहीं है। अम्मी को अगर मैं कहती हूँ कि किचन में काम करना पसंद ही है ना तो अम्मी पर पूरा किचन इस्लामाबाद पिंडी जाकर भी ना छोड़ें, उनको थोड़ा सा ना रिलैक्स दें, उनको थोड़ा सा स्पेशल फील करवाया करें, खुद खाने पकाकर उनके आगे भी सर्व किया करें। हमेशा वही चाय बनाकर ला रही होती हैं, आप जिम से आ जाएं, आप यहाँ से आ जाएं, आप वहां से आ जाएं, अम्मी कहती है नहीं नहीं मैंने तो चाय नहीं पी, मैं तो अभी चाय पी रही हूँ। ये तमाम तर चीजें अब इतनी ज्यादा क्लियर, इतनी ज्यादा ऑब्वियस है कि इसको कोई आंखें बंद करके भी देखे ना तो कहेगा नहीं ये ऐसा नहीं ऐसा है ना, ये वाला सिलसिला है। खैर अम्मी जो है वो दाल बनाती रही और सादा ने कहा कह रही हूँ सादा सा, तो जो सितारा ने कहा कि जो शहर है ना उसमें तो हम लोग मिर्च मसाले खा खा कर परेशान हो जाते हैं, लेकिन यहाँ आकर फिर सादा खाने मिलते हैं। क्यों, अम्मी के तो हाथ के खाने बहुत अच्छे होते हैं, अम्मी तो अपने मसाले यूज करती हैं, अम्मी कौन सा 10 रंगे मसाले डालती हैं। और सितारा के घर में जो बेसिकली सालन होता है ना वो अम्मी ही बना रही होती है मोस्ट ऑफ द टाइम, है ना। कभी वो सब्जी बना रही होती है, कभी वो दाल बना रही होती है, इवन अगर चिकन भी बनाती हैं तो वो उसमें भी सब्जी ऐड करती हैं। तो वहां पर तो आपको माँ के हाथ का जायका मिलता है। माँ के हाथ के जायके का गांव के किसी भी खाने से कोई कंपैरिजन है मैं नहीं समझती सितारा है। तो आप अपनी बातें ना खुद ही घुमा फिरा कर गोल गोल घुमा देती हैं और खुद भी घूमने लगी हैं। आजकल आपके साथ ऐसा हो रहा है। खैर जी, यहाँ पर जो सितारा हैं उन्होंने एक और चीज क्या की कि वो निकली बाहर घूमने फिरने, मिस्टर साजिद के साथ काम से ही गई होंगी, जो एक पिज्जा लेती आई और वो जो एक माल बरदार गाड़ी जा रही थी कार्गो, वो तमाम तर सिलसिले। तो जाहिर सी बात है वो अपने काम से निकली होंगी। अच्छी बात है, आपके नाम जमीनें हो रही हैं और आप जिस तरह से टाइम एंड अगेन उस चीज को हाईलाइट कर रही हैं
दिखा रही हैं, तो बहुत बहुत आपको उसके लिए दिल से मुबारक। खैर, इन्होंने जो पिज़्ज़ा लिया उसके बाद ये वापस आए, और जिस तरह पिज़्ज़ा चैलेंज हुआ ना, तो वहाँ पर भी क्या था कि एक सेलेक्टेड जो लोग हैं वो मौजूद थे। हलीमा मुझे बिल्कुल नज़र नहीं आ रही है इनके व्लॉग्स के अंदर, है ना, हालांकि हलीमा को ये लेते हैं, और कोई भी नज़र नहीं आ रहा। और मैं सोच रही हूँ जिस तरह गूंजदार कहे के साथ ही तमाम तर चीज़ें हो रही हैं, तो पास ही बैठे जो आपके घराने के लोग हैं जिनके घर में फौतगी हुई है, गो कि वो भी अब नॉर्मल लाइफ की तरफ आने लगे होंगे, लेकिन अनीता की अगर मैं बात करूं, उसके दिल पर क्या कयामत टूटी होगी जब वो ये सारे मंजर देखती होगी, उसके कानों तक ये आवाज जाती होगी, उसका दिल कितना दहलता होगा ना कि या अल्लाह, ये कैसी बेहिसी है, कैसे लोग हैं, इनको जरा सा भी एहसास नहीं है कि एक माँ की गोद उजड़ गई। क्या ये थोड़ा सा मतलब अपनी जो खुशियां हैं वो इस मौके पर इस तरह से इनको करना ज़रूरी था, इस तरह से चीखना चिल्लाना ज़रूरी था, गाँव में गुल मचाना ज़रूरी था? मैं सोचती हूँ वो ये बातें सोचती तो ज़रूर होगी, हाँ, कहने की हिम्मत और हौसला अपने अंदर नहीं रखती। दूसरी बात, जो मामी इरशाद है वो मंजर से गायब है। अम्मा नूरा को हम लोगों ने इतना हाईलाइट किया कि सितारा अब उनको कैप्चर करने लगी है, और फिर अम्मी के साथ उनका एक बॉन्ड भी दिखने लगा है। डोंट नो ये रियल बॉन्ड है या ये सिर्फ कैमरा के लिए किया जाता है। अम्मी को उन्होंने एक बॉटल दी है तेल की। एक और चीज़ मैं यहाँ पर हाईलाइट करना चाहती हूँ, जो काशिफ की अम्मा है, जिस तरह वो बेयारो मददगार नजर आ रही होती हैं, तो जो काशिफ के अब्बा हैं, क्या वो अपनी इस बीवी का कोई खर्चा नहीं भेजते? मतलब होता है ना कि मेरी वाइफ है, क्या हुआ पहली है तो बहुत अबतर हालत में उनको छोड़ा हुआ है, बहू बेटा है, अब मुझे नहीं पता किस तरह उनके मामलात हैं, मतलब अपनी सास के साथ शानी के क्या मामला है क्या नहीं है। वहीं पर शबाना बाजी है, तो दो रोटी तो उनको मिल ही जाती होगी, सर पर छत भी होगी। मतलब कितनी तकलीफ दा हालत में है ना काशिफ की अम्मा। अगर मैं उनको देखती हूँ, वो कोई बहुत आरामदा हालत में नहीं है। उनका अपीयरेंस, उनका कपड़ा, उनका उठना, उनका बैठना, ये तमाम तर चीज़ों को शो करता है। मुझे बड़ी डिप्राइव्ड और बड़ी मजलूम लेडी वो नज़र आती है ना। वो मेरे ख्याल में बीमार भी हैं, अदरवाइज वो भी खेतों में काम कर रही होती हैं, क्योंकि आपके घराने की हर औरत जो है ना वो काम कर रही होती है, हर औरत कुछ ना कुछ कर ही रही होती है। जैसे मामी इरशाद घरों में काम करती है, अम्मा नूर खेतों में काम करती है, इस उम्र में भी शानी जो है वो खेतों को भी देखती है, घर को भी देखती है, ये तमाम तर मामलात हैं। तो ये चीज़ें मैं सोचती हूँ ना, तो उनके लिए मेरा दिल बहुत ज़्यादा खफा होता है, उनके लिए मेरा दिल बहुत ज़्यादा दुखी होता है कि ये क्या मामला हुआ कि जो शौहर हैं, जो सिटी में रहती है ना आपकी चाची, उनका हाथ फ्रैक्चर हुआ है, जो भी मामला हुआ है, तो उनके साथ तो बहुत कॉपरेट कर रहे हैं, ख्याल कर रहे हैं, क्योंकि निस्बतन वो जवान हैं, खूबसूरत हैं इन वाइफ के। ये तो फिर सही नहीं है ना, ये तो फिर बहुत गलत बात है। इसे देखकर तो दिल दुखता है, और मैं सोचती हूँ ऐसे ऐसे शौहर जब अल्लाह के हुजूर पेश होंगे तो वो क्या अपने लिए बोलेंगे, जब अल्लाह उनसे सवाल करेगा कि शादियां तो तुमने दो कर ली, लेकिन क्या तुमने अदल कायम किया, क्या तुमने इसको निभाया जिस तरह मैंने कहा था कि तुम्हें अपनी बीवियों का ख्याल रखना है, उनके दरमियान एक एक मामला अदल के साथ करना है? तो क्या जवाब देंगे? यही चीज़ मैं मिस्टर साजिद के लिए भी सोचती हूँ कि वो जिस तरह से अपनी लाइफ गुजार रहे हैं, हमें नजर आता है मोस्ट ऑफ द टाइम वो फर्स्ट फैमिली के साथ होते हैं। सेकंड शादी उन्होंने की, ये उन्होंने की है, उनको किसी ने, कहते हैं ना, छित्तर मार के नहीं करवाई कि तुम्हें दूसरी शादी करनी है, तुम्हें दूसरी शादी करनी है। अब जब सेकंड शादी कर ली है, तो जो सेकंड घर है उसको इतनी मतलब कोसने पीटने मिलते हैं, उसको इतना लोग रुस्वा करते हैं। यूट्यूबर तो फिर कौसर भी नहीं है ना, जैसे सितारा की वालदा यूट्यूबर नहीं है, तो यूट्यूबर कौसर भी नहीं है, बट जितना उस औरत को 4 साल से 5 साल से हेट मिला है, वो कि उसकी साइड से कोई कंट्रोवर्सी ऐसी नहीं की गई, उसकी साइड से ऐसा कोई भी, कहते हैं ना, ऑनलाइन झगड़ा नहीं किया गया, लेकिन फिर भी वो बहुत हेट पाती है। तो इन तमाम तर चीज़ों का मिस्टर साजिद क्या करेंगे, किस तरह से जवाब देंगे, किस तरह से मामलात होंगे, ये तमाम तर चीज़ें भी मैं सोचती हूँ। अच्छा जी, इसी के साथ अपना रिव्यू करते हैं एंड मिलेंगे एक और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।